जेंटलमैन, दिस इज़ बाबरुद्दीन सिद्दीकी। होप यू आर डूइंग वेल। आज जैसे कि इस जगह मेरा फार्म है, इधर मैं हूँ और डेली ऑफिस रूटीन के बाद जो हमारी एक्टिविटी है वो यही है, या हम इधर होते हैं या वीकेंड के ऊपर जो है जब शिकार का सीज़न होता है तो समंदर पे होते हैं। तो आज यहाँ पे एक हमने छोटा सा गेट टुगेदर रखा हुआ था। जो बाड़े वाले जो मेरे लोग हैं और बाकी जो टीम है क्रेजी एंगलर की वो पूरी आई हुई है। एक बारबेक्यू पार्टी हमने छोटी सी रखी हुई है और आज जो है हमारे साथ हैं काशिफ भाई। आइए काशिफ भाई। काशिफ भाई कल इत्तेफाकन मेरे पास आए थे और बड़े दिनों बाद इनसे मुलाकात हुई तो ये कह रहे थे कि भाई बाबर भाई मछली मैंने शिकार की हुई है, कल आप बारबेक्यू कर रहे हो तो मछली मैं अपनी शिकार की हुई ले आता हूँ, उसका भी सालन वगैरह बना देते हैं। ठीक है भाई, जैसा आपको अच्छा लगे। तो अभी काशिफ भाई आए हुए हैं और ये फार्म है मेरा, जैसे पहले मैं आपको उसका अपने चैनल पे इंट्रोडक्शन दे चुका हूँ। बस अभी ये तो बस छोटे छोटे हमारे कुछ जानवर ही छोटे छोटे बचे हुए हैं जो इंशाल्लाह अगले साल या उससे अगले साल जाएंगे। जैसे वो काला एक ब्लैक खड़ा हुआ है वो जो है मेरे अपने घर का है। साथ ये कुछ बच्चे मैंने आपको लास्ट टाइम भी दिखाया था, ये तो अभी छोटे हैं, ये जाएंगे 2025 में। फिर ये वाले जो जानवर हैं ये भी अल्हम्दुलिल्लाह 2025 में जाएंगे। एक वो जो ब्लैक खड़ा हुआ है उस तरफ कोने में ब्लैक और वाइट करके, ये जानवर जो है ये उम्मीद है कि ये वाला ब्लैक और ये जो ब्लैक मेरे घर वाला ये अभी खीरे हैं, मगर ये अगले साल 2024 में हो जाएंगे। और साथ जो है अभी तो खाली खाली है। वो कुर्बानी का आपको पता है एक अच्छा सिलसिला होता है, एक अच्छा माहौल बनता है, एक गैदरिंग, एक आपकी सोशल गैदरिंग भी होती है, फिर एक ये मंडी एक्टिविटी सबकी चल रही होती है। तो एक शौक, वो रौनकें आपको तो पूरे साल नहीं मिलती, मगर ये है कि अब जैसे जानवर अभी कुछ भी नहीं है, अब आहिस्ता आहिस्ता आते रहेंगे, पूरे साल के अंदर परचेजिंग होती रहेगी, आती रहेंगे, जमा होते रहेंगे। फिर कुर्बानी के टाइम पे फिर वही मेला लगेगा। अल्लाह हमें वो मेला देखना नसीब करे। और चलते हैं अब आप अपनी टीम की तरफ। एक तरफ बारबेक्यू का सेटअप चल रहा है, एक तरफ हमारे जो ताऊ हैं वो बना रहे हैं जी काशिफ भाई की शिकार की हुई मछली का सालन। और ये आज भाई काशिफ भाई की मछली है, ये हर किसी को मिलती भी नहीं है। ठीक है, नहीं मिलती भाई, प्रोग्राम में सबको मिलती है। ये काशिफ भाई की मछली है भाई। लेकिन यार फर्स्ट प्रोग्राम कर रहा हूँ मैं ऐसा लाइफ ये में। देख लें, अब काशिफ भाई इधर आए हुए हैं तो ये इनकी मछली खा के इधर उधम हो जाएगा, जैसे ये कहते हैं ना अपने चैनल पे, जाम कर देंगे मेरा भाई, उधम कर देंगे, उधम कर देंगे और जाम कर देंगे, जाम भी कर देंगे। अल्लाह खैर करे। हाँ। बाकी चलते हैं आके आपको दिखाते हैं। चलो। थैंक यू। अच्छा जी, वेलकम बैक। ये इस वक्त आप जो देख रहे हैं मेरे साथ मेरी पूरी क्रेजी एंगलर टीम बैठी हुई है, जिसमें दानिश भाई हमेशा की तरह कैमरामैन के फ़राइज़ अंजाम देते हुए आउट ऑफ फोकस हैं, और शाहिद भाई बैठे हुए हैं मेरे साथ। ये बैठे हुए हैं ताऊ अनीस भाई, इन्होंने बनाई है VIP तसला मछली जो हम अक्सर जो है मैनग्रूव के प्रोग्राम में बनवाते हैं। काफ़ी दिनों से शिकार पे गए नहीं हैं तो उसी की याद ताज़ा करने के लिए हमने यहीं पे ही तसला चढ़ा दिया। ये मशहूर ज़माना मेरा नाकवा बाबर बैठा हुआ है और इसकी भी बड़ी तैयारियां हैं भाई अगले सीज़न के लिए। और साथ अभी जो है हमारे नवेद भाई बैठे हुए हैं। ये तो हो गई हमारी क्रेजी एंगलर टीम। अब जो बैठी हुई मेरी वो बाड़े की टीम में वो बैठा हुआ चौधरी राशिद, ये बाड़े का केयर टेकर है भाई। सारी चीज़ें मेरी इस कैटल फॉर्म की चलाना करना ये सब भाई राशिद भाई के पास। राशिद भाई इधर आओ ज़रा। अच्छा जी, तो क्रेजी एंगलर टीम के बाद आज मैं आपको ना बड़े डिटेल में मुतारिफ़ कराता हूँ। ये बैठे हैं जी चौधरी राशिद साहब, ये हैं मेरे बाड़े के केयर टेकर, इस कैटल फार्म के समझ लें करता धरता, या यूँ कह लें कि मैं इधर टाइम पास करने के लिए आता हूँ। ये हैं भाई इस जगह के असल ओनर मालिक। इनके साथ ये दूसरे मालिक बैठे हैं, इनका नाम है राना लियाकत, प्यार से इनको कहते हैं हम लाला। और ये बैठा है भाई यहाँ का बदमाश गुंडा, ठीक है, जिसको हमारे ताऊ ने गुंडा बोल बोल के हकीकी गुंडा बना दिया, सचमुच का गुंडा बना दिया। ये है भाई रहमान, ठीक है। ये सारे हमारे साथ बैठे हुए हैं। ये आज मेरी पूरी टीम है जिसके लिए ईद के बाद आप इसको एक ईद मिलन पार्टी कह लें, नए सीज़न स्टार्ट होने वाला है अब हमारा, आप उसका वेलकमिंग कह लें, आप कुछ भी कह लें। ये एक गेट टुगेदर है। इसमें हमारे साथ जो आज मेहमान खुसूसी की तरह बैठे हुए हैं वो हैं काशिफ भाई और शाहिद भाई के साहबजादे, ठीक है।
तो ये है, आगे चलते हैं। अभी बारबेक्यू वगैरह होगा इधर, वो आपको दानिश दिखाता है। और अभी फ़िलहाल तो अभी चढ़ी हुई है चाय, ठीक है, चाय बारबेक्यू। और जो अपना काशिफ भाई जो मछली मार के लाए, मैंने कहा ना ये मछली जो है काशिफ भाई की मारी हुई, ये नसीब वालों को नसीब होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें काशिफ भाई की मारी हुई मछली जो है वो हम खाएंगे इधर, और ताऊ बनाएंगे उसका सालन। अब मैं बना दूं दानिश की वीडियो, जो हमेशा से ये वीडियो से आउट ऑफ फोकस रहता है। भाई ये रहा दानिश, इसका नाम है दानिश, सही है। तो दानिश भाई आप कुछ कहना चाहते हैं? आप हमेशा वीडियो में मेरे पास कैमरामैन के मुतारिफ होते हैं, और आप वाहिद वो हमारे वो सितारे हैं जो सिर्फ जिसकी ऑडियो आती है वीडियो नहीं आती। आज मैं आपको ले रहा हूँ, आप कुछ कहना चाहेंगे भाई? बस ठीक है, और क्या कहें। अगले सीज़न के लिए आप तैयार हैं? बस इंशाल्लाह तैयारी है फुल अगले सीज़न की। अच्छा जी, इंशाल्लाह देखते हैं, अल्लाह बेहतर करे। भाई सारे तैयार बैठे हुए हैं, और अभी फ़िलहाल मैनग्रूव की तैयारियां कर रहे हैं कि क्या करें, टाइम पास कहीं ना कहीं तो करना है ना। अब समंदर से इतना दूर हमसे वैसे भी रहा नहीं जाता। तो ओपन तो इंशाल्लाह अगस्त से हमारा स्टार्ट हो जाएगा। अगस्त से इंशाल्लाह ओपन सी वाले जो हमारे प्रोग्राम है वो भी बैठ के हम डिस्कस कर रहे थे किस तरह से करेंगे। थोड़ी सी टीम में हमारी इस दफ़ा चेंजेस भी हुई हैं। बाबर के वाले साहब की पहले तबीयत ठीक नहीं है, जो हमारे देखने सुनने वाले हैं उनसे दुआओं की अपील है कि अल्लाह इसकी परेशानियाँ आसान करे। तो बाबर थोड़ा सा ऑन एंड ऑफ पंजाब आना जाना लगा रहेगा। तो ये जो नवेद भाई हैं, ये साहब नवेद भाई को दिखाएं ज़रा, ये नवेद भाई और इनके कज़न है, वो अभी इधर मौजूद नहीं है। वो जो है बाबर की जगह एज अ केयर टेकिंग घोड़ा जो है वो हमारा चलाया करेंगे। तो देखें, ये सब तो ज़िंदगी का हिस्सा है, चलता रहेगा। बाबर हमारे साथ ही है, जब यहाँ है तो हमारे साथ है, नहीं है तो हम इसके साथ वहाँ हैं। तो ये है सारा दोस्ती यारी हमारा जो एक सिलसिला है चल रहा है। अल्लाह इसको इसी तरह कायम व दायम रखे, इसी के साथ आगे मिलता है। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। ये भाई अनीस भाई जो हैं वो इस वक्त मछली बनाने में लगे हुए हैं। ताऊ इधर देखो, अनीस भाई को हम कहते हैं प्यार से ताऊ। और ये मछली जो है वो मार के लाए बड़े शिकारी। नहीं भाई छोटे। ये हैं हमारे जाने माने काशिफ भाई, और कल ये मेरे पास आए थे बड़े अरसे बाद मिलने बैठे बैठे। तो उन्होंने कहा बाबर भाई मैं जो है अपनी मारी भी मेरी मछली है, मैं लाता हूँ इधर फार्म पे बनाते हैं। भाई और मुझे पता है बाबर भाई सिर्फ फिशिंग की ही मछली खाते हैं, बाहर से नहीं लेते, या तो खुद मार के खाते हैं क्योंकि भाई इनके साइज भी बड़े होते हैं माशाल्लाह से। तो बाकी अभी उड़ाना करने के लिए नहीं। तो ये भाई काशिफ भाई की मारे हुए, इसमें काले धंधिए, नायरे, हीरे और एक खग्गा है, सिर्फ एक खग्गा है, ठीक है। बाकी माशाल्लाह अच्छी मछली है। और ये इस पे अभी ताऊ अपनी महारत दिखा रहे हैं। साथ ही साथ बारबेक्यू का भी प्रोग्राम है, वो अभी हमारी टीम आती है बारबेक्यू वाली, वो आके लग जाएगी अपने काम से।